अगर आप भी सोते वक्त खराटे लेते हैं, घर वालों का जीना हराम किया हुआ है, नींद हराम की हुई है, तो ये वीडियो आपके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद द न्यू वीडियो। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप भी सोते वक्त खराटे लेते हैं, घर वालों का जीना हराम किया हुआ है, नींद हराम की हुई है, तो ये वीडियो आपके लिए एंड तक वॉच कर लें। और ये मेरे ख्याल में वाहद बीमारी है कि जिस बंदे को लगी है उसको इतनी टेंशन नहीं है, दूसरे घर वाले बड़े परेशान होते हैं कि यार इसकी वजह से हमारी भी नींद ख़राब हो रही है। जो तो बड़े घरों से हैं, खाते पीते घरों से हैं, 10-15 रूम्स हैं, जितने भी घर के मेंबर हैं वो अपने अपने रूम्स में जाके सो जाते हैं। गर्मियों में भी एसी वगैरह लगे हुए होते हैं तो रूम्स में ही सोते हैं। उनके लिए तो इतना मसला नहीं है, अपने रूम में चाहे बंदा चीखता चलाता रहे तो टेंशन नहीं है। लेकिन जो लोग मिडिल क्लास फैमिली से हैं उनके लिए मसला है। छोटे छोटे घर हैं, 1 या 2 रूम होते हैं, तो सब जनाब उसी में सोते हैं सर्दियों में। और गर्मियों में आप जानते होंगे कि छत पे कितार में इस तरह चारपाइयाँ लगी हुई होती हैं, तो जितने भी घर के मेंबर हैं वो इस तरह लाइन में सोए हुए होते हैं। तो वहाँ पर अगर कोई बंदा इस तरह की हरकत करे तो फिर बड़ा प्रॉब्लम होता है। और ऐसे ही हमारे साथ एक लड़का है हॉस्टल में, वो भी बिल्कुल इसी तरह ही हमें डिस्टर्ब करता है रात को। मतलब उसका भी यही काम है कि हम उसे उठाते हैं 10-15 मिनट बाद कि यार कोई ख्याल करो, हमें भी सो लेने दो। तो जब तक हम 10-15 मिनट बाद हमारी आंख लगनी शुरू होती है तो फिर दोबारा से जनाब उसने फिर वही काम स्टार्ट कर देना होता है। और ये अक्सर लोगों को प्रॉब्लम है, तो मैं इसका हल आपको बताता हूँ। एक तो आपने तुरश चीज़ों से अवॉइड करना है, खट्टी चीज़ें नहीं खानी, नींबू का पानी हो गया या इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं उनसे आपने अवॉइड करना है, जितनी भी खट्टी चीज़ें हैं। उसके बाद नीम गर्म पानी ले लें और उसके साथ गरारे करें। पानी को काफ़ी अंदर तक लेके जाएं गले में, और नाक में भी पानी को आगे तक लेके जाएं जिस तरह हम वज़ू करते हैं। तो इंशाल्लाह आपको जो ये बीमारी है उससे आप बच जाएंगे। और इसके अलावा नज़ला, खांसी, ज़ुकाम वगैरह है तो उसका भी बाकायदा इलाज करवाएं, तो आप भी अच्छे से सोएंगे और आपके घर वाले भी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। देखते रहिए अशरफ फिटनेस टिप्स। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन है इसको भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। देखते रहिए अशरफ फिटनेस टिप्स। दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।